अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, वेलकम बैक टू द चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो आज नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहते हैं। तो इस वक्त हम रावला कोट में मौजूद हैं, तो यहाँ से आपको हम वेलकम करते हैं। अभी सुबह का ये खूबसूरत व्यू है। तो ये रूम में से बाहर का खूबसूरत व्यू है जहाँ पर हम मौजूद हैं। ये रावला कोट जहाँ पर रात हम रुके थे। तो यहाँ से बाहर का खूबसूरत व्यू आप चेक करें, दोनों तरफ का व्यू है। तो अभी आपको जो अंदर का जो खूबसूरत व्यू है रूम का वो भी दिखाते हैं। तो ये रूम का खूबसूरत व्यू है जहाँ पर हम रात स्टे किया है। तो इधर सामान वगैरह हमने रेडी कर लिया। तो ये होटल है जी, संगम होटल, जहाँ पर हमने स्टे किया है। तो यहाँ से आपको जो सामने का खूबसूरत व्यू है मेन रोड का और बाज़ार का, रावला कोट का, ये आप चेक करें। तो मेरे साथ है इस तरफ तलत जूग साहिब। तो बाकी अब नीचे चलते हैं। तो नीचे हम पहुंच गए हैं जी। बाइक जो थी वो हमने रेडी कर लिया है, सामान वगैरह जो हमने रात को उतारा था तो अभी ये ऊपर लगा दिया है। तो ये बाहर का खूबसूरत व्यू है। तो अभी हम यहाँ से नरगुदा वाटरफॉल की तरफ चलेंगे। तो रावलाकोट की मशहूर वाटरफॉल है, लोकेशन आपके सामने है। तो ये लोकेशन है जो आज हम इस व्लॉग में करने वाले हैं। इस वक्त हम रावलाकोट जो अड्डा है वहाँ पर मौजूद हैं। तो यहाँ से हम वापस बैक जो लाहौर की तरफ ट्रैक निकलता है, तो तकरीबन वहाँ से कोई 2.5-3 किलोमीटर बैक साइड पर मौजूद है। तो बाकी नीचे उतर कर चलेंगे जी, पैदल रास्ता है। तो अभी चलते हैं, जो लोकेशन मैंने मोबाइल पर सेट कर ली है, तो आगे बढ़ते हैं। तो ये है जी हम नरगोला वाटरफॉल से। तो यहाँ से ट्रैक करते हुए इधर आए हैं। तो ये जो बाइक्स हमने इधर खड़ी की हैं, तो ये आगे की तरफ हमने ट्रैक करना है अभी, जो ऑफ रोड है, मतलब कि पैदल ट्रैक। ये थोड़ी सी हमने सीढ़ियाँ की हैं, तो आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए जा रहे हैं नीचे की तरफ। तो जनाब अभी थोड़ा सा ये क्लियर करके जा रहे हैं। एक जगह पर ये आए हैं थोड़ा सा, अभी फाइनल जो प्लेस है वहाँ पर जा रहे हैं। ट्रैक आप चेक कर सकते हैं। तो जनाब इधर मौजूद हैं नरगोला वाटरफॉल पर। तो कुछ सामने का जो खूबसूरत व्यू है ये आपको दिखाते हैं। उम्मीद है बाकी आपको जो ब्लॉग है वो ज़रूर पसंद आएगा। तो अभी यहाँ से चलते हैं और उम्मीद करते हैं, यहाँ से चलते हुए आए हैं इस तरफ से। तो ये इस मुकाम पर पहुँचे हैं। तो ये है जी नरगोला वाटरफॉल जो चल रही है इस टाइम। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। शॉट्स वगैरह ले रहे हैं यहाँ पर, ऊपर से पानी वगैरह गिर रहा है। ऊपर का जो खूबसूरत व्यू है वो भी चेक करें। इस तरफ को जो पानी है वो बह रहा है। तो वापस पहुंच गए हम इधर। काफ़ी तगवत के बाद काफ़ी नीचे गए थे। तो तकरीबन हमने ये जो ट्रैक है वो कम से कम 25 मिनट में कर लिया। तो अभी हम वापस जा रहे हैं। तो बस के पास हम पहुंच गए हैं। तो यहाँ से अपना जो सफ़र है आगे कंटिन्यू करेंगे। तो नेक्स्ट व्लॉग के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।